हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। गाइस मैं आप लोग को आज एक बहुत ही अच्छे अलार्म क्लॉक के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप स्टूडेंट होंगे तो ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल ऐप रहेगा। तो गाइस आप देख रहे हैं मेरा चैनल लेटेस्ट टेक्निकल। चलिए शुरू करते हैं। गाइस इस ऐप का नाम है शेकिट अलार्म। आप इसको डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूँगा। तो मैं आपको ओपन करके बताता हूँ। ओपन हो रहा है। तो गाइस पहले मैं प्लस पर क्लिक करने के बाद सेट कर देता हूँ। गाइस इसमें ख़ास बात ये है कि आपको बहुत ही अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसमें शेकिंग का मिल जाएगा। अपन का अलार्म जब बजेगा तो बस अपन को अपने मोबाइल को शेक करना होगा, जिससे अपना अलार्म रुक जाएगा। तो और शाउटिंग में क्या होगा, अगर अपन का अलार्म बजेगा तो अपन को बस अपन को अपने मोबाइल में शाउट करना होगा, तेज़ आवाज़ से चिल्लाना होगा, तो अलार्म बजना रुक जाएगा। और टच में क्या होगा, टच में अपन को अपने मोबाइल को बार बार टच करना होगा, जब जाके अपना अलार्म रुक जाएगा। और वन टच में क्या होगा, बस अपन को एक बार अपने मोबाइल की स्क्रीन पे टच करना होगा, इससे भी अलार्म रुक जाएगा। तो मैं आपको शेकिंग वाला करके बता देता हूँ। शेकिंग को अनेबल कर देता हूँ और अभी 6:46 हुआ है, तो मैं आपको 6:47 वाला करके बता देता हूँ। 1 मिनट। 6:47 ये मैंने सेट कर दिया। ओके, तो मैं आज डे है वेडनेसडे, तो मैं अलार्म म्यूज़िक भी चूज़ कर सकता हूँ। अलाउ कर देता हूँ। तो कोई सा भी अपन अलार्म इनको यूज़ कर सकते हैं। वॉल्यूम तो फुल ही रखनी है। ऑफ कर देता हूँ ये बस। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ। 6:47 पे अलार्म बजने लगेगा। गाइस थोड़ा वेट करिए। बस मुझे शेक करना होगा, ऊपर प्रोसेसिंग होती रहेगी। मुझे बहुत देर तक मैं जब शेक करता रहूँगा तो अलार्म बजना खुद ब खुद बंद हो जाएगा। तो गाइस हो रहा है, अभी 6:47 होने वाला है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मोबाइल आ गया अलार्म। बस आप मुझे अपने मोबाइल को चेक करना होगा। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रही है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल को शेक करता रहा था। तो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ऐप है, ये बहुत ही यूज़फुल ऐप है। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और मेरे चैनल यानी लेटेस्ट टेक्निकल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं आप लोग के लिए और ऐसे अच्छी वीडियोस लाता रहूँगा। थैंक यू।